एक बार की बात है, एक तोता था जिसका रंग बहुत ही सुंदर था, हरा, नीला और पीला। वह अपने रंग पर बहुत गर्व करता था और सबके सामने अपनी खूबसूरती दिखाता रहता था। जंगल में एक छोटी सी चिड़िया भी रहती थी जो अपनी मधुर आवाज के लिए मशहूर थी। चिड़िया के पास कोई रंग नहीं था, लेकिन उसकी आवाज इतनी प्यारी थी कि सब उसकी तारीफ करते थे। फिर एक दिन जंगल में आग लग गई। सारे पक्षी और जानवर भागने लगे। तोता अपने रंग को छुपाकर भागा, लेकिन चिड़िया अपनी आवाज में जोर जोर से चिल्लाकर सबको मदद के लिए बुलाने लगी। चिड़िया की आवाज़ सुनकर सारे जानवर और पक्षी एक जगह इकट्ठा हो गए और मिलकर आग बुझाने लगे। तोता भी उनके साथ मिल गया। उस दिन तोते ने समझा कि रंग से ज़्यादा ज़रूरी होती है एक अच्छी आवाज़ और मदद करने का जज्बा। रंग तो चला जाएगा, लेकिन अच्छाई और दोस्ती हमेशा याद रखी जाती है। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी।